शादी यार मैं भी करना चाहती हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं शादी नहीं करना चाहती। मैं भी शादी के जोड़े में खूबसूरत लगना चाहती हूँ। मंगलसूत्र, सिंदूर और हाथ में चूड़ी मैं भी पहन के घूमना चाहती हूँ। लाल साड़ी पहनकर मैं भी लहराना चाहती हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं शादी नहीं करना चाहती, लेकिन दहेज देकर नहीं। अपने मम्मा पापा भाई बहन के माथे पे शक्ल ना कर नहीं कि लोग क्या सोचेंगे, समाज क्या सोचेगा। शादी अच्छे से करनी है, मेहमानों का खास ख्याल रखना है, सबको किसी भी लोगों को कुछ कमी ना हो जाए इसका खास ख्याल रखना है। मैं शादी करना चाहती हूँ, लेकिन लोगों के चेहरे पर खुशी लाने के लिए, मेरे मम्मी पापा के चेहरे पे शक्ल लाने के लिए नहीं करनी है मुझे शादी। मैं नहीं चाहती कि वो परेशान हो, उनसे डिमांड की जाए, उन्हें सुनाया जाए। मैं ऐसी शादी नहीं करना चाहती, लेकिन हाँ मैं शादी तो करना चाहती हूँ। तुझे दर्द दूं तू न सह सके, तुझे दर्द दूं तू न सह सके, तुझे दूं ज़बां तू न कह सके, तुझे दूं मकान तू न रह सके, तुझे मुश्किलों में घिरा के मैं कोई ऐसा रास्ता निकाल दूं, तेरे दर्द की मैं दवा करूं, किसी गर्ज के मैं सिवा करूं। तुझे हर नजर पे उबूर दूं, तुझे जिंदगी का शऊर दूं, तुझे हर नजर पे उबूर दूं, तुझे जिंदगी का शऊर दूं। कभी मिल भी जाएंगे गम न कर, हम गिर भी जाएंगे गम न कर, तेरे एक होने में शक नहीं, मेरी नीयतों को तू साफ कर, मेरी नीयतों को तू साफ कर, तेरी शान में भी कमी नहीं, मेरे इस कलाम को माफ कर। कि अगर कर ही लिया है बिछड़ने का इरादा तो फिर घबराना कैसा, ये गमे उल्फत मनाना कैसा। अगर रजा है तुम्हारी तो खत्म करें क्या अब ये कहानी, अगर रजा है तुम्हारी तो खत्म करें क्या अब ये कहानी। आंखों में अब अश्क ना लाना जाने वफा, तुम्हारी सजा भी एक जजा है हमारी। हो सके तो एक एहसान हम पर करना, हो सके तो एक एहसान हम पर करना, नजर में अगर आए कभी देख हमें नजरअंदाज न करना। हम कोई दुश्मन तो नहीं, समझ लेना किसी अनजान को तुमसे मोहब्बत ही सही। एक प्यारी सी लड़की के लिए पढ़ना चाहूँगा शायरी, और जिससे ये मैच करे वो ज़रूर उसे एक बार टैग करे। ये नन्हे हाथ तुम्हारे, आंखों में गहरा काजल, लबों पे गुलाब का रस लगा है। ये नन्हे हाथ तुम्हारे, आंखों में गहरा काजल, लबों पे गुलाब का रस लगा है हसीन तुमसे तुम्हारी हर अदा, इस मॉडर्न ज़माने में भी तुम्हारे कान में सीख का तिनका पड़ा है, और हम आशिक उसे किसी बुरी नज़र से बचा ही नहीं सकते। उसके गले में ताबीज़, पैरों में जो काला धागा बंधा है। कि बारिश हो रही है, मैं खिड़की से देख रही हूँ, और ये पैगाम जो तुम मौसम के बहाने से मुझे भेज रहे हो ना, ये तो मैं कितने सालों से तुम्हें भेज रही हूँ। आज मैं फिर तुम्हारे बिना ही बारिश में भीग रही हूँ, और जवाब मिल जाए तुम्हें जल्द से जल्द इस पैगाम का, इसलिए इस बारिश को तुम्हारे शहर वापस भेज रही हूँ। और समझ जाओ इस बार तुम मेरे जज्बातों को शायद, और समझ जाओ तुम मेरे जज्बातों को इस बार शायद, इसी उम्मीद में एक अरसे से जिंदगी बसर कर रही हूँ। आज मैं तुम्हारे बिना ही इस बारिश में भीग रही हूँ। अब कितनी ही क्यों ना याद आए तुम्हारी, सब्र कर लेंगे मैं खाने नहीं जाएंगे। अब कितनी ही क्यों ना याद आए तुम्हारी, सब्र कर लेंगे मैं खाने नहीं जाएंगे। बहुत मनाया है तुझको तेरी गलतियों पर, अब हम खुद रो लेंगे मगर तुझे मनाने नहीं आएंगे। और हमको भी तो किसी के हिज्र में ये चेहरा नसीब होगा, आँख तेरे दर्दों से भरी होंगी लेकिन होठ मुस्कुराएंगे। आँख नम होती है होने दो, होठ लेकिन मुस्कुराएंगे। उसकी राह हम उनका इतना इंतजार करते कि साला वक्त भी सवाल पूछने लग जाता है कि बस यार इतना वक्त तो मेरे पास भी नहीं, पर फिर भी ना हम उनका इंतजार करना नहीं छोड़ते। उस अकेली अंधेरी रात में, उस अकेली अंधेरी रात में तन्हा लम्हा बिताना मुश्किल सा हो जाता है। आंखों से आंसू इतने बहते कि मानो अगर अंबर से भी पानी बरसे ना तो वो भी उस वक्त कम ही लगे। उसके साथ बिताए हुए वो सभी लम्हे, वो यादें, वो बातें आंखों के हर पहर चल रहे होते हैं। वक्त की सुई मानो उस वक्त वहीं पर थम सी जाती है, पर फिर भी अगले ही दिन इस दुनिया का एक हंसता हुआ चेहरा दिखाना नहीं भूलते। वो आशिक भी ना कितना डेरे होता है।
सहारे ही सही, टूटे हुए दिल के सहारे ही सही, अगर कोई हमें सच्चा प्यार करने वाला मिल जाए ना, तो फिर से हम अपने दिल को प्यार करने से रोक नहीं पाते। हम फिर से प्यार करने लग जाते, एक नई जिंदगी में मशरूफ हो से जाते, फिर से शायद खुश होने से लग जाते, पर फिर भी कहीं ना कहीं दिल के किसी ना किसी कोने से उस पहले प्यार को कभी दिल से नहीं भुला पाते। वो आशिक भी ना कितना डेयरिंग होता है। आज की अपनी कविता चालू करता हूँ। ऐसे मेरे यार थे। इस मतलब की दुनिया में वो बेमतलब मेरे यार थे। इस मतलब की दुनिया में वो बेमतलब मेरे यार थे। बस खुदा ने मौत आगे पीछे लिख दी, वरना वो तो साथ ऊपर जाने को भी तैयार थे। कि इश्क एक ही जात में हो जरूरी है क्या, वो राजी हर एक बात में हो जरूरी है क्या। और हम दिल दे बैठे जिस मौसम में, वो मौसम पतझड़ का था। कि हम दिल दे बैठे जिस मौसम में, वो मौसम पतझड़ का था। अरे मोहब्बत बस बरसात में हो जरूरी है क्या। और बड़ी आसानी से ये मान लिया तुमने वो बेवफा है, कि बड़ी आसानी से ये मान लिया तुमने वो बेवफा है। मिलावट उसके भी जज्बात में हो जरूरी है क्या। लकीरें देखकर फकीर ने हाथों की क्या बोला, कहा तड़प कर मरोगे। मैंने कहा मर तो जाऊंगा ना। हो सके तो एक एहसान हम पर करना, हो सके तो एक एहसान हम पर करना। नजर में अगर आए कभी देख हमें नजरअंदाज ना करना। हम कोई दुश्मन तो नहीं, समझ लेना किसी अनजान को तुमसे मोहब्बत ही सही। मेरी सारी कोशिशें नाकाम ही रही, मेरी सारी कोशिशें नाकाम ही रही। शायद मेरी खता तुम्हारी मोहब्बत से भी थी बड़ी। अब इस खता के लिए सजा अगर मौत भी है तो कोई गम नहीं, सजा जो हमें हमारी मोहब्बत की मिली। दिल में मेरे कोई गिले शिकवे हैं, दिल में मेरे कोई गिले शिकवे, ऐसा जहन में न लाना कभी। दिल में मेरे कोई गिले शिकवे, ऐसा जहन में न लाना कभी। तुम मेरी मोहब्बत हो जाना, और मेरी मोहब्बत कभी गलत हो ही नहीं सकती। हाँ बस कुछ नाराजगी है, हाँ बस कुछ नाराजगी है तुमसे भी और खुद से भी। हम इस रिश्ते को एक और मौका देना, प्यार होते हुए भी इस रिश्ते को बचा ना पाए, अपने गुरूर को इश्क के सामने गिरा ना। कितनी चाहत है दिल में तू जाने ना, कैसे दिल को समझाए दिल माने ना। जिंदगी तरस गई है उससे बात करो, खुदा के वास्ते तुम मौत से पहले मत करो। अच्छा ऐसा करो कि जहां मैं दफन हूं ना, वहां बागीचा बना लो। जहां मैं दफन हूं वहां बागीचा बना लो। फिर मेरी कब्र में खुशबू होगी, मगर फूलों को टूटना नहीं पड़ेगा। तू आती रहा करना, तुझे भी रंगों से छूटना नहीं पड़ेगा। तू खोल कर देख कभी घर अपना भी, तुझे सुकून यूं रो रो कर मेरी कब्र से लूटना नहीं पड़ेगा। तू नूर है, बेकसूर है। आसमान की तरफ देख तो सही एक दफा, तुझे पंखों से अपने रूठना नहीं पड़ेगा। एकमात्र तुम्हारे आने से वो लड़का जो कि जिद्दी, बदतमीज और अड़ियल था, वो तुम्हारे आने से समझदार हो गया, जिम्मेदार हो गया, अपने घर परिवार की परेशानियों को समझने लगा, वक्त पर घर आने लगा, अपनी माँ के काम में हाथ बटाने लगा, अपनी बहन की छोटी छोटी खुशियों का ख्याल रखने लगा, अपने पिता के काम में मदद करने लगा। वो लड़का एकमात्र तुम्हारे आने से समझदार हो गया। हाँ, वो करता था हवाबाजी, अपने दोस्तों के साथ नशे में चूर रहता था, लेकिन तुम्हारे आने के बाद उसे सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा नशा था। वो सब कुछ छोड़ दिया सिर्फ तुम्हारे लिए। एक जिम्मेदार, एक अच्छा इंसान बन गया, क्योंकि तुम उसे वैसा देखना चाहती थी, क्योंकि तुम्हें वो वैसा ही पसंद था। इसलिए उसने खुद को बदल दिया एकमात्र तुम्हारे आने से।